हेलो फ्रेंड्स, simmyromakitchen.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मूंग स्प्राउट्स का एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और खाने में भी बहुत ही लाजवाब होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मिक्सी जार में 1 कटोरी मूंग स्प्राउट्स लेंगे, 2 से 3 हरी मिर्च, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 6 से 7 लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया, 1 कटोरी सूजी, आधा कटोरी दही, नमक स्वाद अनुसार और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। इसको 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। अब हम इसके लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए एक कढ़ाई में 1 टेबलस्पून ऑयल लेंगे और उसको गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें 1 चम्मच छोटी राई और थोड़े से करी पत्ता डालकर इनको हल्का भून लेंगे। अब इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर इसको थोड़ा चला लेंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ एक छोटा प्याज डालेंगे और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब इसमें आधा छोटी चम्मच हल्दी, आधा छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार और आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालकर इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें थोड़ी सी हरी मटर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर और थोड़े से स्वीट कॉर्न डालकर इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इनको 1 से 2 मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लेंगे। अब इसमें 2 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू डालेंगे, जिनको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था और इनको प्रेस करते हुए मिलाएंगे। स्टफिंग हमारी तैयार हो गई। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम एक नॉन स्टिक तवा लेंगे और उसको गर्म कर लेंगे। तवा हमारा गर्म हो गया है, इसको ऑयल से थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। अब हम इस पर बैटर फैलाएंगे। इसको हम ना बहुत ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा रखेंगे और इसको लो मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। ध्यान रखिएगा इसको धीमी आँच पर ही सेकना है। ये देखिए इसका कलर चेंज होने लगा है। जब पूरी तरह से इसका कलर चेंज हो जाए तो समझ लीजिए चिल्ला एक तरफ से अच्छे से सिक गया है। अब हम इसको पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इसको सेक लेंगे। चिल्ला हमारा दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारी शीट्स तैयार कर लेंगे। अब हम एक शीट लेंगे और इसके ऊपर टोमेटो सॉस फैला लेंगे। टोमेटो सॉस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग फैलाएं। अब हम इस पर स्टफिंग फैलाएंगे। स्टफिंग को प्रेस करते हुए फैलाना है ताकि रोल करते टाइम ये बाहर ना निकले। अब हम इसको रोल कर लेंगे। ये देखिए हमारा रोल तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम सारे रोल तैयार कर लेंगे। अब हम इन पर तड़का लगाएंगे। इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें आधा चम्मच छोटी राई और थोड़े से करी पत्ता डालकर इनको हल्का भून लेंगे। अब इसमें मूंग स्प्राउट चिल्ला रखेंगे और इनको दोनों साइड से सेक लेंगे। एक बात का ध्यान रखिएगा, गैस की फ्लेम को धीमा ही रखना है। बीच बीच में इनको पलटते रहना है ताकि ये नीचे से जल ना जाए। मूंग स्प्राउट चिल्ला हमारे सिककर तैयार हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप इनको सॉस और चाय के साथ एंजॉय करें। बाय।